का एक दरख्त उगाता है। एक दफा एक तोता रेल की पटरी पर आम का एक दरख्त उगाता है। जब वो दरख्त बड़ा होता है तो तोता उसमें अपना घोंसला बनाता है। आम का दरख्त बहुत सारे आम देता है। तोता वो आम बाजार में बेचता है। लेकिन एक दिन ट्रेन आती है और आम के दरख्त को टकरा कर गिरा देती है। मगर दरख्त की जड़ से एक छोटा सा पौधा फिर से उगाता है। लेकिन तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने उसकी मेहनत के लिए ना लाइक किया ना सब्सक्राइब।